अदरक की चाय से जुकाम या खांसी ठीक हो जाएगी या नहीं? आज मैं आप लोग को इस अहम सवाल का जवाब दूंगा। असल में हमारे मुआशरे में आम लोग ये दावा करते हैं कि अगर किसी को जुकाम है या खांसी है या नाक की एलर्जी है या सीने की एलर्जी है और इसके लिए अगर वो रोज़ाना अदरक की चाय इस्तेमाल करे तो अदरक की चाय के इस्तेमाल से इस बंदे का जुकाम या खांसी या नाक की एलर्जी या सीने की एलर्जी ठीक हो जाती है। तो सवाल यह है कि जो लोग ये दावे करते हैं ये सच्चे हैं या झूठे हैं। पहली बात तो ये है कि जो जुकाम है, खांसी है या नाक की एलर्जी है या सीने की एलर्जी है, इस पर साइंस का बहुत ही ज्यादा तहकीक है। तो साइंस या डॉक्टरी की किताब में कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि आपको अगर जुकाम है या खांसी है या नाक की एलर्जी है या सीने की एलर्जी है तो फिर आप इसके इलाज के लिए अदरक की चाय इस्तेमाल करें। इसी तरह जो गूगल के सेहत के ऑथेंटिक वेबसाइट्स है, गूगल के वो वेबसाइट जिनमें सेहत के हवाले से सही मालूमात है, ऐसे किसी भी वेबसाइट में नहीं लिखा हुआ कि जुकाम या खांसी के लिए आप जो है अदरक की चाय इस्तेमाल करें तो फिर आपका जुकाम और खांसी ठीक हो जाएगी। यहाँ तक कि जुकाम और खांसी की सूरत में मैंने खुद भी ये अदरक की चाय को टेस्ट किया है, मैंने चेक किया है, लेकिन मुझे खुद भी कोई फायदा नहीं हुआ है जुकाम और खांसी के हवाले से अदरक की चाय से। अब अगर आप टेस्ट के लिए, जायके के लिए अदरक की चाय तैयार करते हैं और पीते हैं वो अलग बात है, लेकिन जो लोग ये दावा करते हैं कि अदरक की चाय से जुकाम या खांसी या एलर्जी ठीक हो जाती है, तो असल में ये लोग क्या कर रहे होते हैं, जुकाम या खांसी के लिए अदरक की चाय के साथ साथ वो इलाज भी कर रहे होते हैं, तो मतलब कि दवाई इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो वो दवाई के इस्तेमाल से उनका जुकाम या खांसी ठीक हो जाता है और लोग ये समझ रहे होते हैं कि उनका जो जुकाम है या खांसी या अदरक की चाय से ठीक हो गए हैं। तो आपको अगर जुकाम है या खांसी है या नाक की एलर्जी है या सीने की एलर्जी है तो आप हमेशा एक काबिल डॉक्टर से इलाज किया करें, ये जुगाड़ी तरीकों पर अमल ना किया करें। आगाही के तौर पर इस मैसेज को जरूर आगे शेयर करें। शुक्रिया।